तो नमस्ते नमस्कार, आपका एस्क्वाड एफ में आपका स्वागत है। चलिए आज बताते हुए एक बहुत खुशी हो रही है कि आज मैं एक चीज़ बता रहा हूँ कि इंडियन ट्रैक्टर में एक अपडेट आ चुका है। इस अपडेट में आप देख सकते हैं क्या क्या है। लास्ट वीडियो तक बने रहें। रुकिएगा, बैक करके ये मेरा घर है, इसमें गाड़ी खड़ा करता हूँ। चलिए उतर कर आप लोगों को दिखाते हैं। चलिए पूरे गाँव का नए अपडेट का सेट करवाता हूँ। चलिए, एक पुलिस स्टेशन थानों का है, इसमें जाए और आ सकते हैं। और उसके बाद रुकिए, उसके अंदर जाकर जेल में भी रह सकते हैं, इससे कोई परवाह नहीं है। और अगले कुछ दिन के बाद इस थाने में पुलिस स्टेशन में दरोगा आ जाएगा। इसलिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंच जाए और आगे दिखाते हैं। चलिए, इस घर में अभी काम चालू रहा है, मशीन है सीमेंट बनाने का, जानते होंगे।